Hi everyone, I am Dia, and this is me performing for the second time at an open mic event in Patna. The poetry I'm going to recite today kinds of sums up the life that I've been living since last 6 months or so in this new city. And this one is for all those girls and guys out there who are in their 20s and who have left their home and are living in a new city, new, you can say strange or unknown city alone and managing life all by themselves. So this one is for all you guys. क्योंकि ये होता है जब आप अपने शहर छोड़ के, अपने घर छोड़ के, अपने अपनों को छोड़ के एक नए शहर में आते हो और अपने एक पहचान बनाने की रेस में शामिल होते हो, तो ये कहीं ना कहीं आपको रियलाइज होता है नो मैटर आप कितना कमा रहे हो, नो मैटर व्हाट काइंड ऑफ लाइफ यू आर मेंशनिंग, नो मैटर आप कहाँ पे रह रहे हो, आपको ये रियलाइज होता है कि घर जो है वो छूट रहा है, इनफैक्ट छूट गया है एंड घर का रिप्लेसमेंट नहीं हो सकता. So this poem is born out of that deep-seated grief that sits on my chest every single day when I sit inside my room alone almost every day and I kind of miss my home and my mom. So here it goes. अर्ज किया है. घर से दूर आके पता चला कि घर से दूर घर नहीं बसता. घर से दूर आके पता चला कि घर से दूर घर नहीं बसता. खुली आसमान की उड़ान नहीं माँ, खुली आसमान की उड़ान नहीं माँ, मुझे वही बंद कमरे की आजादी दे दे. खुली आसमान की उड़ान नहीं माँ, मुझे वही बंद कमरे की आजादी दे दे. सपने हैं पर पंख थकान से भरे हुए हैं, सपने तो है पर पंख थकान से भरे हुए हैं. ये शीशे के सपने मुझे नहीं चाहिए, ये शीशे के सपने मुझे नहीं चाहिए. मुझे तेरी आंचल में बस सर रखने की जगह दे दे माँ, मुझे तेरी आंचल में बस सर रखने की जगह दे दे. थैंक यू. भागते भागते थक गई हूँ माँ, हर मंजिल को अपना मान कर भी भागते भागते थक गई हूँ. मुझे कोई लंबी रेस का घोड़ा अब नहीं बनना, मुझे कोई लंबी रेस का घोड़ा अब नहीं बनना है, जहाँ जीत से ज्यादा सांसें छीन ली जाती है, जहाँ जीत से ज्यादा सांसें छीन ली जाती है. मुझे ताज नहीं चाहिए ना तालियों का शोर, मुझे ताज नहीं चाहिए ना तालियों का शोर. बस 2 पल की सुकून दे दे माँ, वो जो तेरे पास बैठकर बिना बोले मिल जाता है. स्विगी जोमेटो से पेट तो भर जाता है, स्विगी जोमेटो से पेट तो भर जाता है. भूख का हिसाब भी बराबर हो जाता है, भूख का हिसाब भी बराबर हो जाता है. पर तेरे हाथ की बनी हुई दाल चावल में जो रूह को छूने वाली खुशबू थी, तेरे हाथ की बनी दाल चावल में जो रूह को छूने वाली खुशबू थी, उस खुशबू से मुझे एक बार फिर से रूबरू करवा दे माँ, उस खुशबू से मुझे एक बार फिर से रूबरू करवा दे माँ. स्लाम डोर से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, स्लाम डोर से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं. इस सन्नाटे से मुझे डर लगने लगा है माँ, इस सन्नाटे से मुझे बाहर निकाल दे. जिस आजादी की खोज में मैं अकेली चल पड़ी थी, वो आजादी आज कैद लगने लगी है. इस किराए के मकान से मन भर सा गया है, इस किराए के मकान से मन भर सा गया है. अब मुझे बस घर जाना है, बस घर जाना है, बस घर जाना है. Thank you. Okay, now this one is a little bit personal. ये मैंने लिखा था when I shifted to a new house in Patna itself to live alone. Initially, the first few days, it was like I used to stay awake the entire night because I used to be afraid. It would sound a bit childish, maybe you can call it delusional, but I used to think, मुझे लगता है, और in fact मुझे लगता था that the moment I close my eyes when I'm sleeping, somebody is watching me. I am not to be blamed. I would play the ghost stories, the horror stories that I had been grown up watching. So, but then one fine day suddenly, at night, when the lights are turned up, I finally felt at peace with myself. Not that I work under fear of ghosts, whatever delusion I was living with, but I kind of was okay with the thing that I was living alone and it is okay. I had to now keep it this way. So, उसी के कंटेक्स्ट में मैंने 2 लाइन लिखा था. ये सच है कि मुझे अब अंधेरों से डर नहीं लगता, ये सच है कि मुझे अब अंधेरों से डर नहीं लगता क्योंकि उनमें रहना मैंने सीख लिया है. ये सच है कि मुझे अब अंधेरों से डर नहीं लगता
पर मैंने ये कब कहा कि मुझे अब रोशनी की तलाश नहीं, पर मैंने ये कब कहा कि मुझे अब रोशनी की तलाश नहीं। बस फर्क इतना है कि अब मुझे चमक से नहीं सुकून से पहचान लगता है। बस फर्क इतना है, अब मैं चमक से नहीं सुकून से पहचान लगती हूँ। आई एम सॉरी गाइस, my Hindi is a bit messed up because of my accent. I'm not from Patna or like I'm a Odia girl, so you can excuse the language whatsoever. I think you just enjoy the vibe. Yeah. And now मौका भी है, माहौल भी बना हुआ है, दस्तूर भी है, और प्यार इश्क मोहब्बत की बातें ना हो तो ऑनेस्टली महफिल थोड़ी सी अधूरी लगती है, राइट गाइस? आई मीन है नहीं कुछ, महफिल बना जैसा लग नहीं रहा, वेदर सो कोल्ड, ठंडा है माहौल। तो बस उसी कंटेक्स्ट में थोड़ा सा प्यार, थोड़ी सी मोहब्बत, थोड़ा सा इश्क, थोड़ी सी में, तो हियर इट गोस। मोहब्बत पसंद है मुझे, मोहब्बत पसंद है मुझे, वो जो बिना शोर के हो, वो जो बिना वादों के भी पूरी लगती है। मोहब्बत पसंद है मुझे, जो आवाज से ज्यादा एहसास में महसूस होती है। मोहब्बत पसंद है मुझे, जो हाथ पकड़ने से पहले नजर ठहरा लेती है। मोहब्बत पसंद है मुझे, पर इश्क नहीं करना। मोहब्बत पसंद है मुझे, पर इश्क नहीं करना। अपनी नियत पे कोई शक नहीं मुझे, अपनी नियत पे कोई शक नहीं मुझे। मेरे दिल को हमेशा ईमानदार रखा है, पर इस बेवफा जमाने के इरादों पर एतबार कहा। थैंक यू सो मच एवरीवन।